آج کا یہ جلسہ حالات حاضرہ کے نام سے مقرر کیا گیا ہے اور حالات تو آپ دیش کے دیکھ ہی رہے ہو، ماتا ماتا، رکشک رکشک، شیر تو ہے آپ کے پاس معین بھائی، جو بیوقوف بنا رہے تھے نا دیکھو، اب یہ شیر آپ کے بیچ میں آئے، ان گیدڑوں کو برابر سے گھاس کھلا سکتا ہے۔ اب ان کو گھاس پس نہیں کھاتے ہیں نا، نہیں کھاتے ہیں نا، گوشت کا پاور دے گا چار دن پہلے۔ بی جے پی والوں، وہ دن چلے گئے، کیلنڈر بدل گئے، جب سنتے تھے کوئی ایک گال پہ مارے گا تو دوسرا گال دے دو، ارے بیٹا ابھی کوئی گال کی طرف دیکھے گا منہ پھوڑ گیا آدمی تو پاکستان جاؤ، یہ بولے گا نہیں تو پاکستان چلے جاؤ، ارے پاکستان کا ویزے کا کیا پورا ٹھیکہ لے لیا ہے کیا، ارے ہر دن سکون سے جا رہے، ارے رکو ادھر آؤ، وندے ماترم بولو، ارے کیوں بولوں بھائی، ارے دیش میں رہنے کا ہے نا، ارے تو دیش تو میرے باپ کا ہے، سب سے پہلے کہاں ہے تو ہمارے باپ ہے، تو دیش کس کا ہوا، تو یہ دیش تو ہمارے باپ کا ہے، ارے جس کو جانا ہے بگڑے ٹکٹ چلے گا نیپال، یہاں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، ہم لوگ سنبھال لیں گے، آزادی میں بھی خون دے لیں گے، سنبھالا ہے گردنیں کٹا کٹا کے آزادی دی ہے، آج بھی سنبھالنے کی طاقت رکھتے ہیں، لیکن کسی کو یہ نہیں بولنا ہمارے بھائیوں کو کہ دیش میں رہنا ہے تو یہ بولنا ہوگا دیش چھوڑ کے چلے جاؤ، نہیں جانے والے، یہاں ہی رہیں گے اور برابر تمہاری آنکھ میں آنکھ ڈال کے لڑنے کے مقابلہ، کیونکہ ڈرنے اور گھبرانے کا نام مجھے سے اتحاد مسلم بھی نہیں ہے، جیسا ابھی آپ کے شیر نے کہا نا کہ جو مجلس میں آتا ہے اس کو پہلے سمجھا دیا جاتا ہے کہ یہاں آئے تو گھبرانا نہیں، یہ جگر والوں کی جماعت ہے، جس کے پاس جگر ڈرتے نہیں کسی کے باپ سے، بہت سیٹی بجانے کا ٹائم آئے گا بیٹا، ابھی تو شروعات ہوئی ہے، بہت برسوں تک دیکھا اور بڑے بڑے دکھا جائے، مگر کیا کیا ستر سال کی آزادی کے بعد بھی آج آپ کو اور اس کو دکھانا پڑتا ہے، ہماری نیشنلزم پروو کرنا پڑتا ہے، ہماری پیٹریوٹزم پروو کرنا پڑتا ہے کہ ہم اس دیش کے سچے ناگرک ہیں، کہ ہم وہ دکھائیں گے، ارے نہیں دکھائیں گے، جاؤ مرنا ہے مارو، نہیں مرتا ہے نہیں مارو، جاؤ نہیں دکھاتے ہیں، کیا لگا کے رکھا ہے، جو آ رہا ہے بے قصوروں کو مارا جا رہا ہے، اخلاق سے لے کے دادری سے لے کے نوان کو لے کر دلی میں مارا گیا، تو کیا ہم خاموش بیٹھے رہیں گے، چپ چاپ تماشا دیکھتے رہیں گے، تم نے ہمارے گھروں میں جاننا شروع کر دیا، ہماری تپیلوں میں جاننا شروع کر دیا، ہم کیا کھاتے ہیں، کیا پکاتے ہیں، کیا رکھتے ہیں، ارے تم ہوتے کون ہیں، یہ سب پوچھنے والے بھائی، آج
ये हालात क्यों पैदा हुए, क्यों इस तरह से इनकी दादागिरी बढ़ती जा रही है, क्यों आए भी एक दूसरे को मारा जा रहा है रस्तों पे, क्यों घर से निकाल निकाल के टाटा और फटकारा जा रहा है? क्योंकि मेरे भाइयों, ये गलती हमारी है। कहीं ना कहीं आप सोचो किसकी गलती है? हमारी गलती, क्योंकि हमें हाथ नहीं है, हम मुत्तहिद नहीं है, एकता नहीं है। अगर हम एक हो गए जिस दिन, इंशाल्लाह किसी की ताकत नहीं है, किसी की मार नहीं जानी जो अखलाक को घर से निकाल के मार सके, किसी की मार नहीं जानी जो वारिस पठान को असेंबली के बाहर खड़े होकर ये बोल सके कि देश में रहना हो तो यह कहना होगा, किसी में ताकत नहीं। मगर कमजोरी हम में, अब वक्त आ चुका है, 313 थे मगर फिर भी सबसे भारी थे। क्यों? इतिहास था, मुत्तहिद थे, जज्बा था, कौम के लिए करना था, तो अल्लाह की भी मदद गैब से आई। आज अगर हमारा एक भाई एक हो जाए, ये सोच ले कि हमको हमारा भी हक लेना है, हम भी इस देश के सबसे पहले नागरिक हैं, जितना हक तुम्हारा है उतना हक हमारा है। अगर तुमको तिलक लगा के पगड़ी बांधने का अधिकार है तो हमको भी टोपी पहनकर दाढ़ी रखने का अधिकार है। ये समझ लिया? उस दिन मेरे भाइयों, किसी में ताकत नहीं होगी कि हमको ये कह सके कि इस देश में रहना होगा तो ये फला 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 कहना होगा। मगर देखा ये जा रहा है कि चुनाव के पहले हमारी बस्तियों में नेता आते हैं, बड़े बड़े नेता आते हैं, और आपके यहां तो चोरों का बादशाह है, आदर्श स्कैम का इतना बड़ा बादशाह आपके यहां पे है, मुख्यमंत्री बना, जिस देश की रोटी खाता है वहां देश की जो जवान सरहदों पे निगहबानी करते हैं, जब उनकी जानें चले जाती है, शहीद हो जाते हैं, और जो उनकी विधवाओं का हक होता है, जो उनकी विधवाओं की हक की जमीन होती है, उसको ये नटवरलाल चोर आदर्श स्कैम में बेच देता है। अरे जिसने हमारे देश के जवानों की विधवाओं की जमीन बेच दी, सोचो नांदेड़ का क्या हाल करेगा, यहां क्या करेगा, वो ये भी सोचो मेरे भाइयों। और सोचना पड़ेगा, जब मजलिसे इत्तेहादुल मुस्लिमीन 2012 में तेलंगाना हैदराबाद से नांदेड़ को आई, आप लोगों की दुआओं से, आपके साथ से, आपके समर्थन से और सैयद मोइन साहब की कायदत से अल्हम्दुलिल्लाह 11 जगहों पर कामयाबी हासिल है। 11 जगहों पर आपने कामयाब किया मुझे से इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवारों को, अल्हम्दुलिल्लाह। आज फिर वो वक्त आया है, आपके अपने शहर में बल्दिया के चुनाव बहुत अनकरीब है। अगर आप चाहते हो कि कोई इंसान, कोई शख्स, कोई भगवा ब्रिगेड, कोई विश्व हिंदू परिषद वाला, कोई आरएसएस वाला आपको या आपके बेटे को चैलेंज नहीं करे और ये नहीं कहे कि अगर देश में रहना होगा तो वंदे मातरम कहना होगा, अगर देश में रहना होगा तो ये खाना होगा, अगर देश में रहना होगा तो ये पहनना होगा, तो वो सोच ले। अगर आपके साथ आपकी आवाज है, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की आवाज है, उसका साथ दे दो तो इंशाअल्लाह किसी की ताकत नहीं आपको कुछ बोल सकते। इसलिए कह रहा हूं मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, कि कभी जमात का एक हिस्सा, मैंने देखा है हम क्या काम करते हैं। हम सिर्फ जुबानी जमा खर्चा नहीं करते, ये कर देंगे वो कर देंगे, नहीं। सैयद मोइन साहब ने आपके सामने भी बताया कि कितनी जल्दी मिनरल वाटर के जो प्लांट आपके यहां पे लग रहे हैं ये लगा सकते हैं, ये तो सत्ता में
इनका राज था, मगर नहीं किया क्योंकि भाई नियत ही थी और जैसी नियत है वैसे बस। मगर मजलिस से क्या हुआ मुस्लिमीन, वो जमात आपकी जमात जो आपका काम करने में विश्वास रखती है, आपके हक की लड़ाई लड़ने में विश्वास, आपके हक के लिए दुश्मनों की आंखों में आंखें डाल के बात करती है, ये वो जमात है मेरा भाई। मगर हम लोग आज भी, अरे नहीं वो ये एजेंट है, वो वहां चले जाएंगे, वो यहां चले जाएंगे, सारी बेवकूफी की बातें हमने की। मगर आज अल्लाह ने दिखा दिया आपके बिहार में क्या हुआ। इसी तरह की बातें थी, महागठबंधन बन गया, यही बोल बोल के वोट लिए गए, यही बोल के यही फुसला के कि नहीं हम लोग तो फिरका परस्त ताकतों से लड़ रहे हैं, हम तो बीजेपी से लड़ रहे हैं, हमको तुम्हारा हक दिलाना है, अगर इनसे लड़ना है, इनको हराना है तो एक साथ हो जाओ। एक साथ हो गए, हमने आपने हमारे बेकसूर भाई बहनों बुजुर्गों ने हमारा कीमती वोट जाके उनको दे दिया। और हुआ क्या, हमारा आपका वोट लेकर सीधा चले गए बीजेपी के पास जाके बैठ गए। आज ये है इनकी हकीकत जो आज पूरी दुनिया के सामने है। मैं नहीं बोल रहा हूं, पूरा टीवी चैनल में देख लो, एक एक बिहार के आदमी को पूछ लो, एक एक देश के आदमी को पूछ लो, और आपका भी दिल है, दिमाग है और उसमें थोड़ी भी सोच है मेरे भाइयों, तो आप भी ये बात जरूर सोचते होंगे कि वाकई में गलती हुई। इनको वोट दिए, महागठबंधन ने हमारा वोट लिया और सीधे सीधे जाकर बीजेपी की झूठी में डाल दिया। ये नौबत यहां मत आने देना मेरे भाई। एक एक आपका कीमती वोट है, आपका काम करने के लिए हम आए हैं, आपकी परेशानी, आपके दुख, आपके दर्द